सोच में पड़ गया और एकदम से बोला, अबे कुत्ते निकाले थे तुम लोगों ने? तो लोग बोले, हैं आपने कुत्ते निकालने का कब कहा था? अब हम भी तो यही कर रहे हैं। अगर हमारे साथ कुछ बुरा हो गया है, कुछ गलत हो गया है, तो हमने अपनी इबादतें, नेकियां तो बढ़ा दी हैं, खुदा खुदा तो कर रहे हैं, लेकिन अपनी हरकतों पर गौर नहीं कर रहे हैं, अपनी गलत आदतें खत्म नहीं कर रहे हैं, उन्हें अपने मन से नहीं निकाल रहे हैं। तो जब तक हमारा मन पूरी तरह से साफ नहीं होगा, तो इबादतों का नूर हमारी जिंदगी में कैसे दाखिल होगा?